अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। अब्दुल रहमान गोट फार्म माशाअल्लाह अपना जो ब्रीडर है युम उसके बच्चे हैं माशाअल्लाह। ये 3 महीने के बच्चे हैं। ये जो कलर वाला जो है तो ये मेल बच्चा है, एकदम पेंसिल कान के अंदर है माशाअल्लाह, फुल बालों में है। इंशाअल्लाह आगे चल के बफ भी बनाएगा। और ये वाली जो है फुल वाइट मार्बल सिंग मार्बल खुर के अंदर फुल बालों के अंदर है माशाअल्लाह। ये फीमेल है। ये 3 महीने का जोड़ा है, एकदम फुल वाइट के अंदर है और माशाअल्लाह चारा चुन्नी के ऊपर एकदम सेट हुए हुए है। जिस किसी भाई को पसंद आते हैं तो स्क्रीन के ऊपर मेरे नंबर मौजूद है, आप मुझे व्हाट्सअप कॉलिंग दोनों ही कर सकते हो।